तो आज आया था मेरे पास YouTube से पार्सल। क्या? ये क्या बक रहे हो? मजाक कर रहा था। तो आज आया था मेरे पास मीशो से पार्सल और देखो इसके ऊपर हमारे चैनल का नाम भी लिखा है। तो चलो इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है। मेरे पास चाकू तो था नहीं तो इसलिए टेस्टर से ही काम चलाना पड़ा। पहली चीज़ इनके अंदर आती है ये वाली पेंसिल्स, इसके बाद आते हैं ये वाले स्टम्प्स और फिर आती है ये स्केच बुक और इनके साथ ये दो चीज़ें भी आई हैं। तो मुझे इनका यूज़ नहीं पता, तुम लोग कमेंट करके बताओ इनका क्या यूज़ है।